चैनिसोबर किंग ने महिंदर सिंग डोनी की कपतानी में चार बार आईपिल का खिताब जीता है जरसल दोस्तों आपको बता दे कि आईपिल 2022 चैनिसोबर किंग के लिए किसी पूरे सपने से कम नहीं रहा था जब टीम से चार मुकाबले ही जीत पाई थी लेकिन इस बार कहानी बदलती हुई नजर आ रही है आईपिल 2023 में CSK 31 मार्च को पहला मुकाबला गुजराट टाइटन्स के खिलने में दान बरतरेगी तीन कारण ऐसे हैं जिससे चैनिसोबर किंग आईपिल 2023 का खिताब जीज सकती है तो चलिए जानते हैं आखिर क्या है वो दरसल आपको बता दें कि CSK के पास शांदार ओल डाउंडर है आपको बता दें कि चैनिसोबर किंग के पास बैतरीन ओल डाउंडर मौजूद है इसमें रविंदर जड़ेजा, मोहिन अली, दीपक चाहर और शीवंदूबे शामिल है ये खिलाडी शांदार गिंद बाजी के साथ साथ भाकडबले बाजी करने में भी माहिद है वहीं आईपेल दो जाते हैं इस आप्शन में CSK ने बैन स्टॉक जैसे ओल डाउंडर को भी अपने साथ जोड़ा है CSK ने स्टॉक को 16.25 करोड रुपे में खवीदा ताकि पिछामिसा से ही स्पीनर्स की मददगार साबित हुई है इन पिचो पर मोहिन और जड़े जा कहर बरपानी के लिए जाने जाते हैं जड़े जने आईपेल में अभी तक 132 विकेट शटके हैं कप्तान महिंदर सिंग धोनी औल राउंडर्स पर बहुत ही जादा भरूसा भी करते हैं महिन अगर दूसरे कारण की बात की जाये तो हो है CSK की धाकड ओपनिंग जोड़ी चनिसोबर केंग के पास रितुराज गायकवार और ड्वेंग कॉनवे के रूप में बहतरीन ओपनिंग जोड़ी है जो लाए में होने पर किसी भी गेंदबाजी आक्रमन की धजिया उड़ा सकती है रितुराज ने अपने दम पर ही CSK को IPL 2021 का खिताब दिलाया था उन्होंने अभी तक IPL के 37 मैचों में 1207 रन बनाए हैं मैं आपको बता दें जिसमें 1 शतक और 10 अर्शतक शामिल है तीसरा कारण है MS दोनी जैसा CSK के पास कफ्तान हो रा चैने सुपर्किंग के पास महेंदर सेंग दोनी जैसा कर्शमाई कफ्तान है उन्होंने अपने शांत और चतूर दिमाग से CSK टीम को कई बार मैच जिता हैं वो गेजवाजे में शांदर तरीके से बतलाव करते हैं और वो DRS लेने के महरती है उन्होंने IPL के 210 मैचों में कफ्तानी की है जिसमें 123 मुकाबले जीते हैं वही 86 मैचों में उन्हें हार का सामना करना पड़ा है तो दोस्तो यह है वो तीन कारण जो IPL 2023 में CFK को एक बार फिर से champion बना सकती है खेर दोस्तो आपको क्या लगता है हमारे comment box में जरूर बताएं और अगर आप भी चैनले सुपर किंग के फैन है तो वीडियो को लाइक हीजेगा और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले